शुक्रवार से राजधानी दिल्ली के मौसम में हो रहा बदलाव जारी है। मौसम विभाग ने रविवार को गरज के साथ बारिश का अनुमान जताया है। इससे पहले शनिवार को भी दिल्ली एनसीआर के कुछ इलाकों में हल्की बारिश हुई थी। आईएमडी के मुताबिक रविवार को भी आसमान में बादल छाए रहेंगे। दिल्ली का अधिकतम तापमान 38 जबकि न्यूनतम तापमान 27 डिग्री सेल्सियस के आसपास रह सकता है। वहीं मौसम विभाग ने कहा है कि हरियाणा और उसके आसपास के इलाकों में भी बारिश हो सकती है।